आज हम बात करेंगे कि हिचकी यानी हिकअप्स को कैसे मैनेज करें। बचपन में गांव में मुझे ये बताया जाता था कि अगर आपको हिचकी आ रही है इसका मतलब आपका कोई दोस्त या रिश्तेदार आपको याद कर रहा है। उसका तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं पानी पीकर हिचकी को मैनेज करने का ट्राई करता था एंड व्हाट वाज द रिजल्ट। एक्चुअली उससे कोई हेल्प नहीं होती थी। मैंने ये देखा है एक तरीका जो साइंटिफिक है, प्रूवन है, मैंने अपने दोस्तों को बताया है, ऑफिस में बताया है और लोगों को बहुत मदद मिली है इससे। आप मेरे साथ ट्राई करिए और आप देखेंगे आपको 1 मिनट में आपकी हिचकी बंद करने में जरूर मदद मिलेगी। तो हम कैसे करेंगे? हम बैठ जाएंगे और आपको ब्रीद इन करना है अपनी नाक से 3 बार बिना ब्रीद आउट करें। पहले ब्रीद इन करेंगे, फिर ब्रीद इन करेंगे, फिर ब्रीद इन करेंगे, उसके बाद आप होल्ड करेंगे 15 से 20 सेकंड तक और फिर ब्रीद आउट करेंगे नोज और माउथ दोनों से। मेरे साथ करिए और आप समझ जाएंगे। शुरू करते हैं। इससे आपके फ्रेनिक नर्व को ओवर कॉन्ट्रैक्ट करने में मदद मिलेगी और उससे आपकी हिचकी तुरंत बंद हो जाएगी। एक बार में अगर नहीं होता है तो आप दोबारा भी ट्राई कर सकते हैं। आप इसको सेव जरूर करिए, अपने उस रिश्तेदार से जरूर शेयर करिए जो आपको याद करते हुए बहुत हिचकी लेते हैं। सेव जरूर करिएगा।